पहुँच गए हाँ कुरुक्षेत्र आज 2026 एक्सपो। छोटा ट्रैक्टर है इसमें एक। तो भाई देखो यार मशीन अपन तो बेरा नहीं भाई किस चीज़ की है। ये एक और रहेगी जेसीबी ऊपर वाली तेरी दादी की टांग बनी ऊपर सर है। ये अपना सीधी ट्रैक्टर वाली जेसीबी टाइप। ये है क्या डेयरी फार्म खातर पास टैंकर साफ वाटर खराब पानी खातर। ये है कि मशीन एक बारी ये रही ये लोडर का टाइप का जुगाड़। अब देखो ये हवे टीके केड़ वैद से की नहीं। ये लिफ्ट वाली जुगाड़ से ट्रेली। ये ट्रैक्टर है क्या ट्रैक्टर के ऊपर पानी की बोतल टेक रखी हुई है ना। ये गद्दे है भैंसा के नीचे की। ये और छोटा मोटा रेडी राडी आपका फार्म खातर आपने कुछ चाहिए तो ये है कि बंदे है ये ले रहे रहनी कदम। तो यू हवा है लाइन लूइन अपना जलेबी जलेबी खानी है मत आम गिरा ट्रम ट्रम गुहाना वाली। तो यू है कुरुक्षेत्र देखो आओ।